हर साल की तरह इस साल भी पेपर बैग डे 12 जुलाई को मनाया जा रहा है। आज के समय में लोग प्लास्टिक का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं, जो कि हमारे पर्यावरण के लिए नुकसानदायी है। इस दिन को मनाने का मुख्य उद्देश्य है हमारी प्रकृति के लिए प्लास्टिक बैग की तुलना में पेपर बैग के उपयोग के फायदे के बारे में जानकारी देना। तो आइए जानते हैं पेपर बैग डे के महत्व के बारे में। इस दिन की बात करें तो इस दिन को मनाने का मकसद प्लास्टिक की बजाय पेपर बैग के इस्तेमाल के लिए लोगों को जागरूक करना है, जिससे ना प्रदूषण बढ़े और ना ही लोग कई गंभीर बीमारियों का शिकार हों।